कहीं आपको पेन लग रहा है तो बताना। हाँ मुझे, हाँ मुझे। ब्रीथ आउट नॉर्मल। ब्रीथ इन नॉर्मल, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। पैरों से तो काफ़ी रिलैक्स, ये भी थोड़ा रिलैक्स लग रहा है, राइट शोल्डर Okay. कमर में पेन हो रहा है। हाँ ठीक है। रिपीट वंस अगेन। ओके, याद रखिए, वो हाथ हटाइए। स्ट्रेच हो रहा है आर्म्स में। As of now, any kind of pain? No. All good? देखो ये स्टिफ रख रहे हो आप, आने दो ना। अब ये करते हो ना? हाँ, इसके बाजू बाजू में चोट लगी है कभी। लूज रखना है। ओके, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट नॉर्मल। हाँ। हाउ डू यू फील? अच्छा था? अच्छा चला। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट नॉर्मल, नॉर्मल। एंटी क्लॉक 4 and 5। सामने देखना है। बहुत ज़्यादा स्टिफ है आपकी बॉडी। ये इससे फिक्स होती है क्या स्टिफनेस? एक्सरसाइज, योगा, डाइट, एवरीथिंग। पोजीशन देख लेना। काफ़ी लाइट लग रहा है। रिलैक्सिंग। खाली आपको लोअर बैक में जो पेन था वो अभी थोड़ा है, राइट? अभी नहीं, समझ में नहीं आ रहा। अभी नहीं हो रहा है वैसे? नहीं। ओके, अभी तो नहीं। तो आप क्या बोलना चाहोगे उधर? पेन ऐसे चुटकियों में गायब करने वाले इंसान ही है। इन्होंने बहुत सारी ऐसी बजाई चुटकियाँ यहाँ, और अभी पेन चला गया है। हाँ, इट्स रियली वर्थफुल। वर्थफुल? वर्थफुल।
हर जगह से आवाज़ निकाल रही है, कान से, हाथ से, एल्बो से। वाह नाइस। मेरा बैक पेन जो था वो भी चला गया, एक्चुअल में चला गया वो। अभी नहीं फील हो रहा, बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा। लोअर बैक में पेन नहीं नहीं हो feel रहा, नहीं हो रहा। थैंक यू। Good.